बच्चों की मौत हुई है। जहरीली सिरप लिखने वाला डॉक्टर गिरफ्तार कर लिया गया है। डॉक्टर प्रवीण सोनी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। जी हां, आपको बता दें कि कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप पीने से 13 बच्चों ने जान गंवा दी है छिंदवाड़ा में। और बढ़ सकता है मौत का आंकड़ा, क्योंकि कितने बच्चों को यह दवाई लिखी गई है, कौन कौन से बच्चे ये दवाई पी रहे थे, अभी तक इसके आंकड़े भी सामने नहीं आए हैं। कब सिरप पीने वाले कई बच्चों का इलाज जारी है, तो वही 6 बच्चों का नागपुर के अस्पताल में इलाज चल रहा है। 3 बच्चों का छिंदवाड़ा के अस्पताल में इलाज चल रहा है, जिनकी हालत गंभीर बताई जा रही है। सोचिए कि एक सिरप जो बच्चों की किडनी पर सीधा अटैक कर रही थी, जब 2 से 3 मामले सामने आए तो किसी ने ध्यान ही नहीं दिया। सोचिए इसी सिरप को पीने से सबसे पहली मौत 1.5 महीने पहले हुई थी, जो कि रिकॉर्ड में दर्ज भी नहीं है, और इस मामले पर किसी ने ध्यान नहीं दिया, और जिसका हर्जाना 13 बच्चों को अब भुगतना पड़ा है। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, और बता दें कि अब यहां पर डॉक्टर की गिरफ्तारी हो गई है। डॉक्टर को गिरफ्तार कर लिया गया है, और डॉक्टर का यह भी कहना था कि मैं 40 साल से दवाई लिख रहा हूं और सरकार के आदेश पर प्रैक्टिस कर रहा हूं। और इसी बीच एक और बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां कफ सिरप से मौत पर केंद्र सरकार भी अब अलर्ट मोड पर है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने एक बड़ी बैठक बुलाई है। दिल्ली में शाम 4 बजे वर्चुअली मीटिंग रखी गई है, और सभी राज्यों के स्वास्थ्य सचिव भी यहां पर शामिल होने वाले हैं। वही एमपी राजस्थान में भी 17 बच्चों की मौत हो चुकी है। तो ये जो आंकड़ा है वो अन्य राज्यों से भी सामने आ रहा है। केंद्र सरकार कोई बड़ा फैसला ले सकती है। तो एक सिरप और बच्चों के लिए जानलेवा बन गई है। बता दें कि कोल्ड ड्रिंक सिरप से बच्चों का जो मौत का आंकड़ा है वो बढ़ रहा है, और इसे लेकर अब केंद्र सरकार, केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय ने बड़ी बैठक बुलाई है। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे सहयोगी विवेक शुक्ला भी न्यूज रूम से जुड़ चुके हैं भोपाल से। विवेक, कब सिरप से मौतों का जो आंकड़ा है वो बढ़ रहा है, और जो आंकड़ा है वो डराने वाला है, जिसे लेकर अब केंद्र सरकार भी अलर्ट मोड पर है, और आज एक बड़ी बैठक बुलाई गई है। क्या कुछ अपडेट? देखिए, बैठक इसलिए बुलाई गई है ताकि सभी राज्यों में, क्योंकि इस पूरे घटनाक्रम में 3 राज्य प्रत्यक्ष तौर पर शामिल हैं। एक मध्य प्रदेश, जहां पर इतनी बड़ी संख्या में बच्चों की मौत हो जाती है, यह आंकड़ा 13 तक पहुंच जाता है। दूसरा है राजस्थान, जहां पर भी 4 बच्चों की मौत की खबर सामने आती है। और उसके बाद जहां की ये कंपनी है श्रीसम, यानी कि तमिलनाडु में भी ये दवा बैन हो चुकी है, यानी कि 3 राज्य इससे डायरेक्ट कनेक्टेड हैं। अब चूंकि देश भर में अगर इस तरह की स्थिति बन रही है, कई राज्य से इफेक्टेड नजर आ रहे हैं, तो फिर जरूरी ये हो जाता है कि केंद्र सरकार इस पर निगरानी बढ़ाए। और इसलिए केंद्र सरकार ने इस पूरे मामले में शाम 4 बजे एक वर्चुअल मीटिंग बुलाई है, जिसमें स्वास्थ्य विभाग के सभी राज्यों के सेक्रेटरीज को शामिल करने के लिए कहा गया है, ताकि ये तय हो सके कि अगर इस दवा को, जो पर्टिकुलर दवा है कोल्ड ड्रिंक, इस दवा को अगर बैन करना है तो पूरे देश भर में हो सकता है कि आगे आने वाले समय में इसको बैन किया जाए, या फिर इसकी कंपनी पर बड़ा एक्शन हो। ये तो अब एक्शन की बात है। लेकिन जिस डॉक्टर प्रवीण सोनी की आप बात कर रही थी महिमा, वो प्रवीण सोनी किस तरह से विस्तार न्यूज ने वो सवाल पूछे थे, जिस आधार पर आज सस्पेंशन हुआ है। विस्तार न्यूज ने पूछा था कि आप प्राइवेट प्रैक्टिस करते हो, तो प्राइवेट प्रैक्टिस कैसे कर सकते हो? तो इस पर कहा था कि ये नियम है, हम कर रहे हैं, इसमें गलत क्या है? और ये अपने आप को पाक साफ जो बताने की कोशिश की थी डॉक्टर प्रवीण सोनी ने, वो ये बताता है कि कैसे बड़ी लापरवाही हुई है। क्योंकि ये जो लेटर है, जो पत्र है, जो सस्पेंशन लेटर मेरे हाथ में आप देख रहे हैं, दिस इज द सस्पेंशन लेटर ऑफ डॉक्टर प्रवीण सोनी। प्रवीण सोनी ने जिस तरह से प्राइवेट प्रैक्टिस के दौरान बच्चों को खांसी होने पर जो दवाई लिखी है, उसी के आधार पर यह बात इसमें है कि यदि डॉक्टर प्रवीण सोनी के द्वारा शिशुओं का उपचार अच्छे तरीके से किया जाता और शिशुओं को तकलीफ क्या है सही जांच कर उन्हें उचित उपचार दिया जाता, तो संभवतः शिशुओं को, यानी कि बच्चों को बचाया जा सकता था। ये बहुत बड़ी टिप्पणी है जो इस पूरे लेटर में है। आगे जो टिप्पणी की गई है वो ये है, किंतु डॉक्टर प्रवीण सोनी शिशु रोग एक्सपर्ट के द्वारा प्राइवेट प्रैक्टिस के दौरान ऐसा किया ही नहीं गया। ना ही मर्ज समझा गया कि बच्चों को तकलीफ क्या है, ना ही ये समझा गया कि उनको क्या दवा देनी चाहिए। ऐसा किया नहीं गया, जिसके परिणाम स्वरूप डॉक्टर सोनी के द्वारा अपूर्णीय क्षति की गई है। इसकी कभी पूर्णता नहीं हो सकती है। इस जो नुकसान हो गया है, जिन बच्चों का देहांत हो गया है, जिन माता पिता के चिराग बुझ गए हैं, ये कभी वापस लौट के नहीं आ सकते हैं। इसलिए लिखा गया है कि ये अपूर्णीय क्षति की गई है, विभाग की छवि को धूमिल करने का प्रयास किया गया है, अपने पदीय दायित्वों, यानी कि अपनी कुर्सी पर रहते हुए जो दायित्व होते हैं उनको निभाया नहीं गया, उसमें वो अक्षम साबित हुए, इसलिए सस्पेंशन किया गया है। अब उनके साथ जो विस्तार न्यूज ने बातचीत की थी, जिसका अंश हम दिखा भी रहे हैं, उसमें हमारे सहयोगी
मुकेश तिवारी पूछते हैं कि आप निजी प्रैक्टिस करते हैं, तो उस पर बिल्कुल बिफर विवेक, जाते तो हैं। यहाँ पर अब स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से आज एक बड़ी बैठक बुलाई गई है। अब देखने वाली बात होगी कि इस पर क्या कुछ फैसला लिया जाएगा, क्योंकि जो बच्चों का मौत का आंकड़ा है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। इस तमाम जानकारी के लिए दिल्ली से हमारे सहयोगी राकेश जुड़े थे। विवेक, मुकेश और दुर्गेश, आप चारों का बहुत बहुत शुक्रिया।